उसने एक सुरीला लोकगीत गाया जिसमें खेतों की खुशबू थी, चांदनी रातों की ठंडक थी और दिल की सच्चाई थी। दर्शक मंत्रमुग्ध होकर बैठे रहे, कुछ की आंखें नम हो गईं, कुछ मुस्कुरा रहे थे। गाना खत्म होते ही एक पल के लिए सन्नाटा छा गया। फिर अचानक जोरदार तालियां गूंज उठीं। वाह हल्कू, क्या गाया है! दिल छू लिया तुमने! हर तरफ से वाहवाही होने लगी। हल्कू के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान आ गई। उस दिन उसे एहसास हुआ कि उसकी सच्ची मेहनत सिर्फ खेतों में ही नहीं, उसकी आवाज में भी है। उस रात हल्कू आसमान की ओर देखकर सोच रहा था, शायद मेरी आवाज ही मेरी असली पहचान है।